इन्होंने कहाँ से आया इसकी? ये चूहों ने काट रखा है। प्लग निकाली, प्लग निकाल दो, प्लग निकाल दो। हाँ प्लग निकाल दो, प्लग निकाल दो, बिल्कुल बाहर कर दो। चूहा है इसके अंदर, मशीन के अंदर। वो तो मैं कह देता हूँ चूहे की कमी हो सकती है। नीचे से खुली पड़ी है मशीन पूरी। देखो निकला है, देखो यार नीचे पहुंच गया। पानी भरा है इसमें। ये भागा एक ही था।